ये देखिए दोस्तों, हमारी गर्मा गर्म काठियावाड़ी सरगवे की कढ़ी बनके रेडी है। ये बहुत ही टेस्टी है। चलिए सीखते हैं कि इसे कैसे हम बना सकते हैं। हाय फ्रेंड्स, दिस इज कृतिका और आज हम बनाएंगे गर्मा गर्म टिपिकल देसी सुपर टेस्टी काठियावाड़ी करी। तो चलिए देखते हैं कि काठियावाड़ी करी कैसे बनाते हैं। इसमें हम लोग ने डाली है बॉयल की हुई ड्रमस्टिक्स, और जिसको हम लोग सरगवे की सींग भी कहते हैं, और इसे बना रही है मेरी मॉम और शूट कर रही हूँ मैं। इसमें छाछ है, छाछ में बेसन को मिला दिया है, हल्दी नमक और मिर्च डाल दिया है, और हरे कलर की मिर्च भी डाली है। इस कुकर में हम लोग ने सरगवा की सींग को हम लोग ने बॉईल कर लिया है। इसमें ऑयल गरम करना है और उसमें फिर हींग डालनी है। हमारी जो छाछ बेसन के साथ हम लोग ने मिला के रखी थी वो हम लोग ने डाल दी। धीमी आंच पे इसको गरम करना है। इसमें हम लोग ने थोड़ी सी छाछ ज़्यादा डाल दी, होममेड छाछ है ये। थोड़ा सा ऑयल डाल दिया इसमें, लाल मिर्च पाउडर, इसमें थोड़ी सी और छाछ हम लोग ने डाल दी है। इसको मैंने अभी भी टेस्ट किया है दोस्तों, ये बहुत ही डिलीशियस है, ट्रस्ट मी। दोस्तों कुकर हमारा ठंडा हो चुका है, जिसमें हम लोग ने सरगवा बॉईल करने के लिए रखा था। ये देखिए दोस्तों, हम लोग ने ये सरगवा जो है वो ऐसे काट के बॉईल कर लिया है कुकर में। हो इसको हम लोग ने दबा दबा के उसको अंदर हम लोग ने डाल दिया है हमारी करी में। ये बहुत ही टेस्टी करी होती है और ये टिपिकली काठियावाड़ी तरीका है। मेरी मॉम कढ़ी बहुत अच्छा बनाती है, शी इज़ माई मॉम। ये देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी तरह से बॉईल हो चुका है सरगवा। अभी इसको हम लोग को धीमी आंच पे उबलने देना है। इसको हम लोग को 5 मिनट तक ऐसे ही पकाना है। तब तक हम लोग, आप चाहे तो आटा भी बांध सकते हो उस टाइम में। तो आप जब आटा बांधोगे रोटी के लिए, तब तक ये कढ़ी आपकी बन के रेडी हो जाएगी। अभी ये देखो 2 मिनट हो गए हैं। 2 मिनट के बाद थिकनेस थोड़ी बढ़ जाएगी क्योंकि पानी उड़ जाएगा। इसको आप अपने हिसाब से थिक या थिन बना सकते हो। अगर आपको ज़्यादा थिक चाहिए तो छाछ कम डालिए, पानी कम डालिए। हम लोग ने प्योर होममेड जो छाछ होती है वो डाली है इसमें। ये देखो 2 मिनट हो गए हैं और यहाँ पे उबाल से आना स्टार्ट हो गया है। थोड़ी देर में इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी हो जाएगी। दोस्तों पूरे 5 मिनट हो गए हैं। हम लोग तब तक आटा बांध रहे थे, मेरी मम्मी आटा बांध रही थी, तब तक में ये कढ़ी बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं इसमें किस तरह से बबल्स आ रहे हैं। इसको हम लोग ने बीच बीच में हिला रहे थे 2-2 मिनट में, और 5 मिनट के लिए ऐसे ही धीमी आंच पे पकने के लिए छोड़ दिया था। इसके साथ बाजरे का रोटला बहुत अच्छा लगता है। बाजरा रोटला रेसिपी हमारी चैनल पे आपको मिल जाएगी। हमारे चैनल का नाम है राधा वीरानी एंड कृतिका। इसे सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और आसान है। आपको लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को सिर्फ हिट करना है। अपने दोस्तों के साथ और अपने रिलेटिव के साथ ये रेसिपी ज़रूर शेयर कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपने ये जब बताई तो कैसी बनी। थैंक यू।
आरी बड़ी वो हरी बड़ी, वो हरी बड़ी। तो और 5 मिनट हो गए हैं दोस्तों, और 5 मिनट के बाद पानी बहुत सारा उड़ गया है और आप थिकनेस देख रहे हो कढ़ी की, ग्रेवी बहुत थिक हो रही है। तो ये हमारी सरगवा की कढ़ी बनके गैस से निकाल लिया है, उतार लिया है कढ़ी को, और इसमें बारीक कटा मैं धनिया उसको डालूंगी और इसको आप गर्मा गर्म बाजरे के रोटले के साथ शेयर कर सकते हैं। बाजरे का रोटला कैसा बनाना है काठियावाड़ी स्टाइल, वो हमारी चैनल पे आपको मिल जाएगा।